बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पिछली वीडियो के अंदर हमने तज़किरा किया था मुल्तान की तहसील जलालपुर पीरवाला, जहां पे हुकूमत की नाअहली, हुकूमत की बेपरवाही, गफलत, कुछ भी उसको नाम दे दें, उसकी वजह से लाखों लोगों की जिंदगियां जो हैं वो खतरे में थी। अब उसी तरह की सिचुएशन जो है वो मुजफ्फरगढ़ की तहसील अलीपुर में है, जहां पे बाज़ जगहों के ऊपर लोगों की जो बस्तियां हैं वहां पे 12 से 15 फुट तक पानी जो है वो खड़ा हो चुका है। 85% इलाका जो है तहसील अलीपुर का ये इस वक्त पानी के अंदर डूब चुका हुआ है। इसी इलाके के जो ताजर हैं, जो मुख्तलिफ रहनुमा हैं, वहाँ की जो बार है, जो फलाही तंजीमें हैं, उनके एक ग्रुप ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कुछ देर पहले, और उन्होंने बड़े संगीन इल्जामात जो हैं वो पंजाब हुकूमत के ऊपर आयद किए हैं। उन्होंने क्या कहा है वो मैं आपको सुनवा देता हूं। बेसिकली उनके इल्जामात, बुनियादी तौर पे जो इल्जामात आयद किए गए हैं वो ये है कि जानबूझकर जो है वो कहते हैं कि उनके इलाकों को डबोया गया है। वो कहते हैं कि इंतजामी गफलत जो है वो देखने को मिली है, करप्शन जो है वो बड़े पैमाने पे हो रही है, हुकूमत की लापरवाही जो है, ज़िला इंतजामिया की लापरवाही जो है उसकी वजह से तहसील अलीपुर जो है उसका 85% हिस्सा जो है वो इस वक्त पानी में डूबा हुआ है। 80% जो इलाका है ये आबादी के एतबार से अगर इसको देखा जाए तो ये कम नहीं है, ये आबादी लाखों के अंदर है। पानी का जो बहाव ये रिपोर्ट हो रहा है इन इलाकों के अंदर वो बहुत तेज रफ्तार है। पानी की रफ्तार इतनी तेज है कि कश्तियां जो हैं वो उलट रही हैं। अब इंतजामिया का, हुकूमती मशीनरी का, पंजाब हुकूमत का, मीडिया का, सबका फोकस जो है वो ज़ाहिर है जलालपुर पीरवाला बना हुआ है, जहां पे हजारों लोगों की जिंदगियां खतरे में हैं। लेकिन अलीपुर जो तहसील है यहां पे उस तादाद में ना तो हुकूमत पहुंची है, हुकूमती मशीनरी पहुंची है, ना ही उस पैमाने पे कोई बड़ा रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो ताहाल स्टार्ट हो सका है। यहां पे लाखों लोग पानी के अंदर फंसे हुए हैं। बड़ी खौफनाक किस्म की तस्वीर जो हैं वो देखने को मिली हैं। लोग जो हैं कोई घरों की छतों के ऊपर है, कोई दरख्त को जो है वो जप्पे डाल के बैठा हुआ है, बच्चे अपने कंधों के ऊपर रखे हुए हैं। इस किस्म के विजुअल्स जो हैं वो सोशल मीडिया के ऊपर रिपोर्ट हो रहे हैं। इस सारी सूरत हाल में ये जो अलीपुर की सिचुएशन है, अगेन हमने पिछली वीडियो में जिस तरह बात की थी, किसको नहीं पता था कि अलीपुर में पानी जो है वो आएगा या नहीं आएगा? हर किसी को पता था। अगर कोई ये कह रहा था कि 8 लाख क्यूसेक तक का रेला जो है वो हेड पंजनद पे पहुंच सकता है, तो अलीपुर के इलाके से हो के उसने गुजरना था। लेकिन अभी तक 8 लाख क्यूसेक का पानी नहीं है, इससे कम पानी है। 6,60,000 क्यूसेक के करीब जो पानी है उसका रेला जो है उसका गुजरना वहां से रिपोर्ट हुआ है, लेकिन इलाके जो हैं वो डूब चुके हैं। इसका मतलब है कि खुदा ना खास्ता 8 लाख क्यूसेक का रेला वहां से गुजरता, फिर तो मंजर ही कुछ और होता, फिर तो हालात जो हैं वो यकसर मुख्तलिफ होते। अगर 6,60,000 क्यूसेक पानी जो है वो नहीं गुजर सकता और वो एक पूरी तहसील का 85% हिस्सा पानी के अंदर लेके बैठा है, तो 8 लाख क्यूसेक का रेला अगर गुजरता तो फिर हालात किस किस्म के होते। लेकिन वहां की जो पॉलिटिकल क्यादत है, जो वहां के MNAs हैं, ये सरदार आमर तलाल गोपांग इनका नाम है, रुकन है कौमी असम्बली के, इन्होंने एक वीडियो पैगाम जारी किया। वीडियो पैगाम सोशल मीडिया पे वायरल है, जिसमें उन्होंने कहा कि पंजाब हुकूमत ने सैलाब का मामला, ये बहरान जो है इसको जबरदस्त तरीके से टेकअप किया है। और वो फिर उन्होंने मरियम नवाज साहिबा को क्रेडिट दिया और क्रेडिट देते हुए कहा कि मरियम साहिबा, ये हमारी तहसील जो है ये इंटायरली आपकी वजह से महफूज है। यही नहीं, उन्होंने लोगों को मुखातब किया, लोगों को मुखातब करके अपने वोटर्स को, अपनी तहसील के लोगों को मुखातब करके कहा कि अफवाहों पर कान ना धरें, सैलाब का कोई खतरा जो है वो अलीपुर तहसील को नहीं है। इनके बड़े हैं सरदार आशिक गोपान साहब, उनका भी एक वीडियो पैगाम आया और उन्होंने भी कैटेगोरिकली ये बोला कि हमारी जो तहसील है वो बिल्कुल महफूज है, पैनिक जो है लोग ना करें। फिर उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं उनको ये रावी, सतलज, जहलम, इन दरियाओं के सैलाब को टैकल करने का बहुत ज्यादा तजर्बा है। फिर उन्होंने इसी तरह वो भी जरा अपने जो MNA हैं उन्हीं की तरह उन्होंने कहा जी ये ख्वाब ख्यालियां हैं लोगों की कि कोई खतरा मौजूद है, कोई थ्रेट है लोगों को, ऐसा कोई मामला नहीं है। बल्कि उन्होंने कहा कि 73 और 76 उन्होंने 1973 का और 1976 का हवाला देते हुए कहा कि
तब बहुत बड़े सैलाब आए थे। अब तो जो फ्लड है, उनका ये एग्जैक्ट अल्फाज थे उनके कि अब तो फ्लड बहुत छोटा है। ये सबसे पहले मैं सीएम पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहब का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने, हालांकि वो पहली दफ़ा वज़ीर आला बनी है, लेकिन उन्होंने अपने विजन और अपनी जिस तरह के वो हर चीज़ को सीरियसली टेकअप करती है, उन्होंने पंजाब में ये जो फ्लड की सूरत हाल को इसको भी सीरियसली टेकअप किया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहब से ये दर्दमाना दरख्वास्त कर रहा हूँ कि मेरी तहसील आपके बुजुर्गों के मेहरबानियों से और उनके विजन से और मुस्लिम लीग की हुकूमत की वजह से ये मुकम्मल तौर पे महफूज है। असारी सीएम बड़ी मुतहरिक है, पैनिक न थी वो पल मियाँ शहबाज शरीफ को तो बड़ा पुराना तजर्बा है दरियावे नाल मकसद निपटन दा। हाँ अलबत्ता पानी की जी इस वे मेरी कैलकुलेशन है जो मुख्तलिफ दरियावे में पानी आंदा पे दरियावे का बड़ा तजर्बा है। मेरी कैलकुलेशन के मुताबिक ये 7 लाख भी थी सकते, 5 लाख उत्ते ये 8 लाख भी थी सकते और ज़्यादा तो ज़्यादा ये 9 लाख भी थी सकते। ही कोई इलावा जरा ये आख्या वेंदे कि भी इहदे च 5 करोड़ का वैसे ये बस 15 लाख पानी पिया दे, ये पिया दे, वो पिया दे, ये सारे जो है ना ये खाम ख्याल है, कोई वजन को नहीं और लोगों को परेशान नहीं होना चाहिए। इतना 73 का फ्लड भी लोगों को आखिर बर्दाश्त करना पे, 76 का फ्लड भी बर्दाश्त करना पे, तो ये वाला मकसद है कि ये तो उन्होंने मुकाबले में छोटा फ्लड है। अलबत्ता इन्हें हिफाजती बंदे का ये फायदा जरूर थे कि अलीपुर के तमाम पक्के का इलाका महफूज है, दरियावे का बड़ा तजर्बा है। असारी सीएम बड़ी मुतहरिक है, पल मियाँ शहबाज शरीफ को तो बड़ा पुराना तजर्बा है दरियावे नाल मकसद निपटन का और फ्लड वाले लोगों की इमदाद करने का बड़ा पुराना तजर्बा है। बस मेरी इतनी गुजारिश है, पैनिक न थी वो तमाम भिरावें की खिदमत की गुजारिश है, परेशान थी की लोड़ नहीं, परेशानी नाल कोई मसला हल नहीं थी वेंदा। लेकिन तबाही जो है वो इतने बड़े पैमाने पे है कि 85% तहसील अलीपुर जो है वो पानी के अंदर डूबी हुई है, लाखों लोगों की जिंदगियां खतरे में हैं। पंजाब हुकूमत का, मरियम नवाज इंतजामिया का सारा फोकस जो है वो जलालपुर पीरवाला है। सारे फोकस के बावजूद हुकूमती इकदाम जलालपुर पीरवाला के लिए नाकाफी हैं। तो अलीपुर जतोई जो है यहाँ पे तो चंद एक, यानी अगर आप उसको काउंट करेंगे तो 8 से 10 जो रेस्क्यू की कश्तियां हैं वो लोगों को रेस्क्यू कर रही हैं और अवाम की जो तादाद है, लोगों की जो तादाद है वो लाखों के अंदर है। लोग दरख्तों के साथ अपने घरों की छतों के ऊपर मौजूद हैं। तो इस किस्म की चीज़ें जो हैं, इस किस्म की सूरत हाल जो है वो डेवलप हुई है ज़िला मुजफ्फरगढ़ के तहसील अलीपुर में। जो उनके ताजरान, उनकी बार, वहाँ के रहनुमा, वहाँ की फलाही तंजीमें, उन्होंने जो इल्ज़ाम आयद किया है वो बड़ा क्लियर है। वो कहते हैं कि जानबूझकर डुबोया गया है, बर वक्त बंद को ना तोड़ के पानी की सतह जो है उसको बुलंद किया गया है। इंतजामी गफलत उन्होंने कहा है कि यहाँ पे देखने को मिली है, करप्शन, लापरवाही, बदनवानी, ये तमाम वो रीजंस बताई गई हैं तहसील अलीपुर में जो इस वक्त सूरत हाल जिसका सामना अलीपुर की तहसील और वहां के लोग कर रहे हैं। कुछ विजुअल्स हैं जो सामने आए हैं, वो विजुअल्स आप देख भी रहे होंगे। खानेवाल में हमने देखा कि नून लीग के ओहदेदार हैं जो जाके कहते हैं कि मुझे मरियम नवाज ने भेजा है और मुझे निशात खान डाहा उन्होंने भेजा है, और वो जाके वहां पे 5-7 लोगों की एक लाइन बनाई हुई है जिसमें 3 लोगों को, एक को वो 5,000 रुपया देते हैं, एक को गालबन 1,000 और एक को 100 रुपया देते हैं, और 2-2 पैकेट्स उनको देते हैं जिसमें गालबन 4 से 5 केले जो हैं वो मौजूद होते हैं। और उसके बाद वो विजुअल्स जो हैं, ये जो विजुअल्स आपके सामने चल भी रहे होंगे, वो बाकी जो लाइन में बच्चे खड़े हुए हैं, फिर उनके पास देने को कुछ नहीं था तो वो उनके सर पे प्यार देते हुए चलते बने। इसी तरह एक और विजुअल है जिसमें एक बोरी जो है उसको टेबल पर रख के पंजाब पुलिस के एहलकार लोगों के अंदर तकसीम करवाने का वो सारा माहौल बना के दिखा रहे हैं, वीडियो फिल्मा रहे हैं। एक शख्स आता है, वो बोरी को हाथ लगाता है, तस्वीर बनाता है, उसको बाय कर दिया जाता है, फिर अगले शख्स को बुला लिया जाता है एंड सो ऑन। इस तरीके से ये सारी जो टिकटॉक्स हैं, वीडियोस हैं, ये बन रही हैं। तो पंजाब हुकूमत अपने तय जो कर रही है अब आपके सामने है, लोगों के सामने है, सबके सामने है। 10 लाख से ज़ायद लोगों की ज़िंदगियां जो हैं वो जलालपुर पीरवाला और अलीपुर ख़ासतौर पे तहसील अलीपुर, यहाँ पे वो इस वक्त स्टेक पे लगी हुई हैं। लेट्स सी कौन इन तक पहुँचता है और कौन इनको जो है रेस्क्यू करता है। अगली वीडियो तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।